होठवा के ललिया कनवा के बलिया बहुत मजा आ गया। होठवा के मजा। नमस्कार गुलशन भाई। नमस्कार भाई। और ठीक है क्या कही जाए भाऊ। और सब बढ़िया है। हाँ सब बढ़िया है। एक ठे पान लगाया था, मजा आई गया बाबा। कहाँ खिया दला हो, मजा आई गया उनने। अरे कहाँ बताई, नंबर 1 के गोरी गाल वाला। एकदम देखा स्मूथ पत्ता निकाला, स्मूथ पत्ता एकदम, मतलब नरम पत्ता। ठीक है, उसके बाद चूना लगाओ उस पे ऐसे ऐसे। ठीक है एकदम। उसके बाद तब कत्था लगाओ ऐसे हौले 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 हाथ से। उसके बाद सुपारी रखो। ठीक है। हाँ, उसके बाद उस पर भोला डालो। उसके बाद गोपाल 132 डालो, ब्राश डालो, एकदम मस्त पान बन जाए, बनारसी पान। उसके बाद ऐसे उसको मोड़ के ऐसे एकदम मज़ा आ जाए। ठीक है एकदम भाई। हाँ। और तुम्हारे पिताजी कहाँ हो? बस गए हैं, आज सत्तर गए हैं। अच्छा, खाली ना है तुम्हारे पापो तो आना ही सब तो छापत है यार। ए गुरु देखा था कितना महंगाई है। चला सही है ना, कमा जीत कैसे काम चली हो। एकदम सही कहा। धर्मेंद्र प्रधान आला नहीं ना हो। मर्दवा का बता, एकदम धूल बेकार आदमी। पैसा उधार के 50 रुपये देते ना है हफ्ता से। है बहुत बेकार आदमी है यार। उधार दे वाला है। वो मर्द सबसे गांव के सबसे फ्रॉड आदमी है, उनका कमुआ हुआ है। पता नहीं किसी गाँव प्रधान है ये लाने है। अरे वो तो तुहान सबका अथुआ हाल हो गया लाना प्रधान। चला मस्त कि ना बन। एकदम लंदन टॉप पान लगाओ भाई, मस्त पान लगाओ। चाचा जय राम। भाई कहाँ है भाई, पैसा दे भाई। Oh no! का बताई सारी तो धर्मेंद्र प्रधान बड़ा निष्कट निकल। बहकार रहला सार खाली जवान है, पैसों ना धर चलू गए मिले। बताई सारे के आज हम मिले का बताई। तो ऐसे बढ़िया धर्मेंद्र प्रधान रहने, मौके मौके पैसों दे देता है। ये तो 1 रुपया ना धल भाग गया। बालम नीर मोहिया लवट के नहीं आए, बालम नीर मोहिया बालम नीर मोहिया। रमेश भैया तो नहीं पकौड़ा खिया तो दूठे। का प्रेमचंद भाई ठीक बा। कहिया इला बाबू? आइली यार यह एक तरकिया के। अरे बाबू कुछ खर्चा बर्चा कह था। खर्चा बर्चा यार तो हम सब जब देखिल तब कंगाले बन के घूमे ला। बैठा पहले यार दे मर्दवा, इतना दिन के बाद अइबो करेला तो कहाला कि यार तो हम सब वैसे आइए है यार, जब देखा तब यार खर्चा खर्चा कैले रहा है। अच्छा ये बताओ आप, अभी कलिया मिल रहा है, कला दुकानिया मिले पकौड़ा वाली का खियो? चला पकौड़ा खावा न, पकौड़ा बनाओ भैया। डाढ़ है यार। अच्छा प्रेमचंद भाई कहाँ रहा लो? हाँ पकौड़ा दे। कहाँ रहा लो बाबू? चरचट रहीला लुधियाना बाबू। कमा के अलवन। हाँ हम बेरोजगार है यार, हमको लिया चलता तो हम सबके काव लिया आई जाए। मर्दवा जाबा ओकरे बाद ना कटा भागी बा, बेइज्जती करवा देला मर्दवा। वहाँ का लगा था हमरे गौवा वाले ना कटा देना और का जितना तू वहाँ कमाला ना, यहाँ सब वह तो देखा थे यहाँ जो है तनी खर्चा कह दा मर्दवा। अरे तो कमा गया दोस्त यार, हवा खुशी है। अरे वो तो ठीक है, खिया पिया जाए तो वही है, लेकिन यार हमेशा कंगाल बन के घूमल ना ठीक लगत न थोड़ा। बाबू तू बाहरे सहीला कमा धमा कैला कुछ, हमें मारला गौवा में भाई। अरे तो गौवा में तनकी रंगदारी से रहा, सारे पता चले कि हाँ है जवान है कुछ। अब का 2-4 ठे मर्डर कर दी तब रंगदारी रही। अरे मर्डर का कह देवा, मर्डर करे लायक होता तब काहे की। अच्छा हाँ अच्छा पकौड़ा मंगाओ यार।
पकौड़ा दे भैया। चार ठे भैया, चार ठे। चार चार ठे ना अब कहा थे 10 ठे खिया दी तो आन सब एक एक ठे पकौड़ा दे हो। अरे बाबू दुइये खिया था। 2 ठे ना अब बाबा जी के अथुआ खा लिया। चला बाबू एक खिया का कर। ले आओ खा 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 तू। ओ बड़ा गाँव प्रेमचंद भाई तार बड़ा नाम सुना थी। नाम ना सुनवा बाबू इतना काम कैले ही। आप कही ले बाबू। अरे भैया पंजाब में जाना था सिद्धू पाजी के। सिद्धू पाजी पंजाब में बहुत अच्छा खासा मैं जाने। बाजू की है वो। अरे सिद्धू पाजी लगिला पकड़ोल है जिंदगी भर के मरदवा मोबाइल वोबाइल ना चलाता। मोबाइल कहाँ चलाएगा। अरे यार कपिल शर्मा शो देखे ले आप। नहीं मतलब ये का है। कपिल शर्मा शो चला ला टीवी पे ठीक है और मोबाइलियो में वाला मतलब आज भी कॉमेडी शो देख ले कपिल शर्मा शो ना देख ले हम। तो वो मर्दवा तू बहन नए जमाना का वहीं लगा थे यार। बहुत पहले से बहुत पहले से चला था। हाँ कपिल शर्मा शो। कपिल शर्मा शो के वो जज हैं और कपिल शर्मा छोड़ा मर्दवा दिल्ली दिल्ली जौन अरविंद केजरीवाल है ने उनसे बराबर बातचीत हो ले। और का तो बड़ा तू बना ली लो। और का मर्दवा दिल्ली तो हम सब यहाँ रह के कुछ ना कह पाते हैं ना। अपने यूपी की बात बताती हो अपने उत्तर प्रदेश के जो बुलडोजर बाबा है ना उनसे अच्छा खासा पकड़ी है मर्दवा आपकी मूंग लिया चला। अच्छा ये भैया। अरे ना जानल ना धर्मेंद्र के। हाँ जाने धर्मेंद्र प्रधान तोरे गाँव का। हाँ जानती हूँ। मर्दवा उनके घर समनवा जो है आबादी रहल मर्दवा लिखवा डाली जो है पूरा। एक दान क्यों कुछ ना कह पौले। मर्दवा बतावे चाहिए ना ऐसा कौनो काम रहा बतावे चाहिए तुरंत। आपका बड़ी पहुँच है कहीं झाड़ू वाड़ू लगा मैं हमने उनके लगा देवल जाए। हाँ लग जाए तो वहाँ सब टेंशन नहीं ला खाली मर्दवा तो वहाँ सब बेइज्जती करा दे ना काम करत रहा तब तक जहाँ देखबा लौंडिया बस चल देवा पीछे। अरे भैया का करी और का तारे पिताजी का करा था वो पकौड़वा मरचा ना का। अरे मर्दवा अब 8 रुपये में तुम्हें का खिला दे बस शहर में होता है 20 रुपया देता 5 गिलास आपको दिन कुछ ना कहता। यहाँ तो यार बढ़िया था ये मर्दवा देहाती एकदम देसी चीज खाते यार। शहर में हुआ सारा खाद मिल जाए खाए के खान ये थोड़ा पकौड़ा मिली मर्दवा खाद मिलल खाए को। सही कहा था यार। और का देसी मिला था 5 किलो। गाँव में रह गई कहीं गई बना के कैसे जानब। अच्छा भैया सुननी है कहाँ जनबा अटे सुननी है 4 व्हीलर लाना है मिठाइया ठिया ना कहीं का। मिठाइया मर्दो घर आईबा तब पैबा कोई घरा कहियो आवा तब मिठाई उठाई खा मर्दवा रास्ता में काम में ररुआ ले जा बांटत रही हमने खाली रानी वहीं रहल। ओहो हम का कहा थे घरा जावा तब मिठाइया पैबा कि रास्ता में चला तो जो है सब बांटत चली। हाँ एक दिन गया लानी है तो घर में लोग बैठा ले। अच्छा तो मिठाइया ना दाना ना मैं अगोरत चले कुल्ला कर जाएगा। मर्दवा तुम लखे वाली काम ना है मर्दवा बोल देवल करा भैया मिठाइया भौजी मिठाइया खियावा। अच्छा हाँ गल्ला और सौरभ भैया ठीक है बाबू भैया कितनी पहुँची। चला ठीक है मैं काम है यार बहुत जल्दी में हम तन की। ठीक है तब बोले ना। हाँ हाँ कर बा भैया 36 रुपया। 36। हाँ अच्छा सारा पैसा भुला गेली का यार। क्या तो है यार। अच्छा कुछ दिमाग लगाई यार साला करिए। हेलो हाँ कैसे हो कब है भैया। अरे यार कब अच्छा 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 चला ठीक हम आओ थी बस तुरंत आ गई भैया 2 मिनट रुका आ गई। अरे थोड़ा काम आ गया यार चौराहे पे जने परेशान है बैठा आ गई नहीं आ गई। कहो मर्दवा आईना ना यार कहाँ रही ना यार पैसा मर्दवा कहाँ से फोन आई के लाओ बड़ा तड़के में गई ना वो तो छोड़ा यार पैसा ना मिल लगा ना आईना ना। अरे मर्दवा अब आईबा कहीं पैसा दी है वो। अच्छा बहुत फेंकू लड़का है ऐसे अच्छे का फंसा देला तू सबने ओकरे चक्कर में पड़ गईला यार। जा मर्दवा तो तुम्हें पहले बता चाहता है बताया हमें पता ना रहा तू सबने खाए ना अब वो आई ना बाबू
पैसा दे अब हमें बाबू अब का करी हमारा धंधा कुछ हुआ है। जा मतलब पैसा है ना हमें निकलेंगे। अरे बाबू ऐसा बात हमारे दिन भर की दुकान है, बहुत आदमी आवाना, अब ऐसा करे तो हमारी दुकानिया लूट जाएगी। अब हमें वो पैसा दे अब का करी, बड़ी समस्या है मालूम। चला ठीक है ना, बाद दे दे। अरे ना ही कुछ है दादा एकदम मालूम है अभी थोड़े है मतलब। हाँ कम से कम हमारे देखा चलवा बच्चा अगर वो निकल जाए